नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल गाइड टू इंडियन डॉग ब्रीड्स में। और आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जो लोग मेट्रो सिटीज़ में रहते हैं या बिग सिटीज़ में रहते हैं और सिटीज़ में अपार्टमेंट्स या फ्लैट्स वगैरह लेके रहते हैं, तो वो लोग अगर डॉग्स का शौक रखते हैं तो वो कौन से डॉग को पालें। ये मैं आपको बताऊंगा कि कौन से किन फैक्टर्स का वो ध्यान रखें कि एक अच्छा डॉग वो घर में लेके आएँ। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस वीडियो से पहले 2-3 वीडियोस मैं हिमालयन डॉग्स पे भी बना चुका हूँ। तो जो लोग हिमालयन डॉग्स का शौक रखते हैं यानी कि भोटिया और गद्दी डॉग डॉग का, वो उन वीडियोस को ज़रूर देख लें। आइए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। सबसे पहला फैक्टर जो आपको ध्यान देने वाला होगा कि जो आप डॉग लाना चाहते हैं अपने घर में, वो कितना बार्क करता है। तो जैसे कुछ डॉग्स होते हैं, जैसे पोमरेनियन डॉग हो गया, वो बहुत ज़्यादा बार्क करता है दिन भर रात भर। अगर हल्की सी भी वो आवाज़ सुने तो वो बहुत ज़्यादा भौंकने लग जाता है। उसी के अपोजिट हमारा पग है, वो ऑलमोस्ट ना के बराबर बार्क करता है। तो कुछ ऐसे लोग होते हैं जिनको प्रॉब्लम होती है बार्क से, कुछ नेबर्स होते हैं जिनको बार्क से प्रॉब्लम होती है, तो वो लोग इस बात पे ध्यान दे सकते हैं कि पोमरेनियन को वो छोड़ के पग जैसे डॉग्स को रख सकते हैं अपने पास, अगर उन्हें बार्किंग से कोई इशू है तो। सेकंड इम्पॉर्टेंट फैक्टर है कि जो आप डॉग लाना चाहते हैं उसको कितना फिजिकल स्पेस चाहिए अपनी फिजिकल एक्टिविटीज़ करने के लिए, अपने खेलने कूदने के लिए। तो कुछ डॉग्स होते हैं जो हंटिंग के लिए माने जाते हैं और कुछ होते हैं जो सेफर्ड यूज़ करते हैं हर्डिंग के लिए। जैसे कि आपके हंटिंग में डॉग्स हो गए, इंडियन डॉग्स हैं आपके, जैसे कि राजपल्यम और आपका रामपुर हाउंड। और हर्डिंग डॉग्स जैसे आपके इंडियन डॉग हैं भोटिया, और इसके इसके अलावा गद्दी डॉग हो गया। तो ये जो डॉग होते हैं स्पोर्टिंग हर्डिंग या हंटिंग वाले डॉग्स जो होते हैं, इनको काफ़ी बड़े स्पेस की ज़रूरत होती है और काफ़ी चुस्त होते हैं ये, तो इनको फिजिकल एक्टिविटी के लिए काफ़ी बड़ी जगह की ज़रूरत होती है। ये ऐसी छोटी जगहों पे, फ्लैट जैसी जगहों पे बिल्कुल भी नहीं रह सकते हैं। तो आपको इस बात का ध्यान देना पड़ेगा कि आप बड़े कुत्ते नहीं, छोटे कुत्ते लेके आएँ। इसके बाद तीसरा इम्पोर्टेंट फैक्टर है कि डॉग कितनी शेडिंग करता है अपने बालों की। कुछ डॉग्स होते हैं जो बहुत ज़्यादा शेडिंग करते हैं ईयर में, लगभग साल भर उनकी शेडिंग होती ही रहती है। और कुछ होते हैं कि कुछ स्पेशल सीजन्स में शेडिंग करते हैं, जैसे जब समर आता है तब शेडिंग करते हैं। कुछ डॉग्स होते हैं जो स्प्रिंग में शेडिंग करते हैं, जैसे कि हमारा जर्मन शेफर्ड हो गया। तो आपको इस बात का भी ध्यान देना पड़ेगा उसको लाने से पहले कि कौन सा डॉग किस में कितनी सेटिंग करता है। तो आप उस हिसाब से लेके आइए, क्योंकि अगर आप कन्फाइंड प्लेसेस में रहते हैं तो आप परेशान हो जाएंगे कि इतने बाल देख के उसके जगह जगह खाने में भी बाल जाएंगे, और आपका अगर छोटे बेबीज हैं तो उसके ऊपर भी वो बाल जाएंगे। चौथा इंपॉर्टेंट फैक्टर आपको ये ध्यान देना पड़ेगा कि डॉग्स जो आप ला रहे हैं वो बहुत ज़्यादा नॉटी भी होते हैं। तो अगर आपने अपने घर की अच्छे तरीके से प्रूफिंग नहीं कराई हुई है तो वो आपके घर को तहस नहस कर देंगे। जैसे कुछ डॉग्स होते हैं जो बहुत ही एनर्जेटिक होते हैं, जैसे कि बीगल डॉग हो गया, या बड़े डॉग्स हो गए आपके जर्मन शेफर्ड हो गया, बहुत नॉटी डॉग्स होते हैं ये। इसके अलावा जो छोटे डॉग्स होते हैं वो उतने ज़्यादा नुकसान नहीं पहुंचा सकते हैं, क्योंकि उनकी हाइट उनको ऐसा करने से रोक देती है। जबकि बड़े डॉग्स जो हैं वो ऊपर तक पहुंच के काफ़ी बड़ा नुकसान कर लेते हैं। तो फिर मेरी आपको ये राय है कि बड़े डॉग तो नहीं, छोटे डॉग लेके आइए। अगर आपको लाने का इतना घर में रखने का शौक है डॉग्स का, तो छोटे डॉग लेके आइए, और जो उतने ज़्यादा एग्रेसिव और एनर्जेटिक ना रहते हों उन डॉग्स को लेके आइए। ऊपर के जो मैंने अभी आपको फैक्टर्स बताए हैं अभी इससे पहले, इन फैक्टर्स को ध्यान रखते हुए मेरी आपको एक राय ये है कि आप डाचशुंड और पग, चिहुआ हुआ, पोमरेनियन और बीगल को अपने पास रखने का सोच सकते हैं, अगर आप कन्फाइंड प्लेसेस में रहते हैं तो। इन 5 के 5 डॉग्स ज़्यादा नुकसान भी नहीं पहुंचाते हैं, इनको छोटा सा स्पेस चाहिए, ज़्यादा इनको एक्टिविटीज़ भी नहीं करते हैं। इसमें एक एक्सेप्शन ये है कि बीगल होता छोटा है लेकिन होता बहुत ज़्यादा नॉटी है, इससे काफ़ी एनर्जेटिक डॉग होता है। तो आप इस हिसाब से देख सकते हैं, जो मैंने आपको 5 डॉग्स बताए ही है। मेरी आज की वीडियो में इतना ही है। अगली वीडियो में मैं आपको कुछ इंडियन डॉग्स के बारे में बताऊंगा जो आप
अपने पास रख सकते हैं। सिर्फ मेट्रो सिटीज़ वाले नहीं, ये पूरी वीडियो होगी ऑल ओवर इंडिया, सभी लोगों के लिए एक जनरल वीडियो होगी। थैंक यू।